हेलो फ्रेंड्स, एग्ज़ाम्स यू में आपका बहुत बहुत स्वागत है। एक ऐसा जगह जहां पे आप कभी भी करंट अफेयर, प्रैक्टिस सेट, जनरल नॉलेज, पीडीएफ डाउनलोड, लेटेस्ट जॉब, आगामी परीक्षा की जानकारी, कोई भी इंफॉर्मेशन एजुकेशन से रिलेटेड फ्री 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 प्राप्त कर सकते हो। तो दोस्तों, मैं आज बात करता हूं आपसे। अभी जो मार्केट में बहुत ज़ोरदार न्यूज़ फैला हुआ है कि आरआरबी ग्रुप डी का रिज़ल्ट आज आने वाला है, लेकिन यहाँ पे अभी एक चेंज आया है। और मैं आपको ये जो जागरण जोश न्यूज़पेपर है, मैं इसके हवाले से आपको बता रहा हूँ। मैं आपको ये जागरण जोश के हवाले से ये बता रहा हूँ ये न्यूज़। ओके, ये न्यूज़ क्या बोल रहा है कि आरआरबी ग्रुप डी का रिज़ल्ट जो है वो एक्सपेक्ट किया जाता है कि 20 फरवरी को रिलीज़ होगा। एक्सपेक्टेड टू रिलीज़ ऑन 20 फरवरी। मतलब ये 20 फरवरी को रिलीज़ होने की आशा है। वैसे तो न्यूज़ मार्केट में बिल्कुल फैला हुआ है कि अभी और आज ये रिलीज़ होने वाला है, लेकिन यहाँ पे न्यूज़ कुछ और बता रहा है। न्यूज़ में चेंज आया है। अभी तो जागरण जोश में आया है, और भी कई न्यूज़पेपर में आएगा ही आएगा। ओके, आप चेक करते रहो। तो ये 20 को आने वाला है। आप यहाँ देखो, डिटेल्स में आपको दिखा दूँ। डिटेल्स में लिख रहा है ये, आरआरबी ग्रुप डी रिजल्ट 2018-19 रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड इज लाइकली टू डिक्लेयर ऑन द रिजल्ट ग्रुप डी 2018 ऑन 20 फरवरी 2019। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे देखो लिखा हुआ है 20 फरवरी 2019। ऑल दोज हु अपीयर इन एग्जाम विल बी एबल टू चेक द रिजल्ट वेरी सून एज पर द मीडिया रिपोर्ट के अनुसार सब लोग अपना चेक कर पाएंगे। कैंडिडेट हु आर eagerly waiting for the result are advised to keep track on the official website of RRB cgd.gov.in for latest update। तो जो लोग भी इसका इंतज़ार कर रहे हैं, जो कैंडिडेट आरआरबी का रिज़ल्ट का इंतज़ार कर रहे हैं, तो उनको सलाह दी जाती है, ये जो वेबसाइट है www.rrbcdg.gov.in पर लेटेस्ट अपडेट के लिए हमेशा इसको चेक करते रहें। यहाँ से ही आपको परफेक्ट न्यूज़ मिलेगा, क्योंकि मार्केट में बहुत सारे लोग बहुत सारा अफवाह उड़ा देते हैं। यहाँ पे आरआरबी ने जो बोला है आप वही देख पाओगे, तो ये सबसे ऑथेंटिक चीज़ है। ओके, बाकी फिर इसके नीचे सारा वही सब इन्फॉर्मेशन है, कितने बच्चों ने कितने पोस्ट के लिए क्या क्या दिया था। लेकिन मेन ज़रूरी बात ये है कि रिज़ल्ट 2-4 दिन में आ ही जाएगा। आप लोग जो है वो अपना दौड़ वगैरह का तैयारी चालू कर दो, फिज़िकल फिटनेस पे ध्यान देना चालू कर दो। आगे का कुछ भी प्रोग्राम है सब कैंसिल करके प्रैक्टिस और पढ़ाई पे फोकस कर लो। और आपको किसी भी तरीके की जानकारी चाहिए तो हमारे वेबसाइट examcu.in पे आओ। यहाँ पे सारा तरह का इन्फॉर्मेशन फ्री में मिलता है, बहुत कुछ मिलता है जो स्टूडेंट के लिए बहुत ही हेल्पफुल है, वो भी फ्री में, जो टॉप टीचर्स ने बनाया हुआ है। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, गुड लक। फिर मिलते हैं अगली खबर में। थैंक यू।